मेरे पास है 12,000 के 2 मैकेनिकल कीबोर्ड, जिससे काफी स्मूथ टाइपिंग साउंड आता है। लेकिन अगर आपके पास ये 200 वाला कीबोर्ड है तो आपको एक ट्रिक बताता हूँ। बस आपको ब्राउजर में सर्च करना है मैक वाइब्स और इस वाले लिंक पे क्लिक करना है। देन डाउनलोड पे क्लिक करके अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग डाउनलोड कर लेना है। इंस्टॉल करके ओपन करने के बाद इन सारे साउंड्स में से जो अच्छा लगे वो सेलेक्ट कर लो और अब आपका नॉर्मल कीबोर्ड बन जाएगा एक मैकेनिकल कीबोर्ड। तो ट्राई करना और ऐसे और वीडियोस के लिए ट्रिक पैलेट को फॉलो जरूर करना।